हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। इसमें नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, गले से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती ही है, लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो आपके थ्रोट इन्फेक्शन को दूर कर देगी। अगर किसी को थ्रोट इन्फेक्शन है, गले की खराश है, गले की दुखन है या टॉन्सिल की प्रॉब्लम है, दोस्तों टॉन्सिल की प्रॉब्लम बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलती है, तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसके लिए मैं आपको इजीली होम रेमेडी बताऊंगी जो आपको इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊंगी जो आपकी गले की दुखन, गले की खराश, गले के टॉन्सिल, सब तरह की प्रॉब्लम को दूर कर देगी। आपकी अगर आवाज़ बैठ रही हो तो आप तब भी इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं, आपको आराम होगा। इसके लिए आपको ओनली 1 इंग्रेडिएंट्स लेना है और वो रेमेडी है हल्दी। देखिए दोस्तों, ये इस तरह की हमें लेनी है हल्दी। गाइस, मैं इसके लिए आपको हल्दी बता रही हूँ। ये एक बहुत अच्छी रेमेडी है। ये एंटी फंगल, एंटीसेप्टिक, एंटी बैक्टीरियल होती है, जिससे कई तरह की इन्फेक्शन दूर हो जाते हैं। आज मैं सिर्फ आपको गले से रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बताऊंगी। तो इसके लिए आप हल्दी ले सकते हैं। चाहे तो आप कच्ची हल्दी का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास पिसी हुई हल्दी है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके गले में खराश है या गला दुख रहा है आपका, तो इसके लिए आप हल्का निवाया पानी करें और उसमें चुटकी भर हल्दी ले लें। देखिए इस तरह से, सिर्फ इतनी, और इसे आप पानी में मिक्स कर लें और उसे आप रात में सोते समय पिए और सुबह में भी आप इसे ले सकते हैं। 2 बार ऐसा करने से, आप 2 बार इसका यूज़ करें तो आपका गला दुखना बंद हो जाएगा, आपका गले की खराश भी ठीक हो जाएगी और टॉन्सिल्स में भी आराम मिलेगा। दोस्तों, बच्चों में ये ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि गले में टॉन्सिल हो रहे हैं, खट्टी चीज़ें या बाहर की चीज़ें खाने से गले में टॉन्सिल हो जाते हैं। तो इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसका उपचार घर में भी कर सकते हैं। इसके लिए आप स्ट्रॉ का यूज़ करें। देखिए मैंने एक स्ट्रॉ लिया है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास स्ट्रॉ नहीं है तो आप इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं। आप एक प्लेन पेपर लें, देखिए एक प्लेन पेपर लें और इस तरह से उसे रोल कर लें। सो गाइस, देखिए मैंने इस तरह से स्ट्रॉ बना लिया है। ये देखिए इस तरह से, ये हम पेपर का स्ट्रॉ बना लेंगे और इसमें हम चुटकी भर हल्दी ले लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम चुटकी भर हल्दी ले लेंगे। दोस्तों, अगर किसी को, बड़ों को या बच्चों को टॉन्सिल की प्रॉब्लम हो रही हो तो आप इस तरह से हल्दी लेंगे और टॉन्सिल वाली जगह पर आप पीछे से फूंक मारेंगे तो ये टॉन्सिल पर जाएगी, टॉन्सिल पर जाकर लगेगी। तो इसे आप रात में करिएगा। ऐसा करने से आपके कुछ ही दिन में टॉन्सिल की पस हो रही हो टॉन्सिल में, तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। आपके धीरे धीरे टॉन्सिल की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आपके टॉन्सिल ठीक हो जाएंगे। अगर आपके गले में स्वेलिंग है वो भी ठीक हो जाएगी। तो आप इसे ज़रूर यूज़ करिएगा। अगर टॉन्सिल की प्रॉब्लम है तो डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, पहले आप इसे यूज़ करके देखें, आपको आराम नज़र आएगा। सो गाइस, आप इसे ज़रूर यूज़ करिएगा। ये मैंने भी आजमाया हुआ है, मुझे भी टॉन्सिल की प्रॉब्लम थी, तो इसी वजह मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप इसका यूज़ ज़रूर करिएगा, आपको जल्द ही आराम नज़र आएगा। आप बच्चों के साथ भी इसे यूज़ कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और जलन वगैरह कुछ नहीं होगी इसे लगाने से। तो आप इसका यूज़ ज़रूर करिएगा। और जैसे कि मैंने बताया था कि इसे आप हल्के गर्म पानी में भी यूज़ कर सकते हैं। आप चुटकी भर हल्दी हल्के गर्म पानी में डालकर पी सकते हैं। सुबह खाली पेट पिएंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। इससे आपके गले की खराश, गले की दुखन, गले की स्वेलिंग सब दूर हो जाएगी। आपके सारे थ्रोट इन्फेक्शन इससे दूर हो जाएंगे। तो आप इसे ज़रूर यूज़ करिएगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे और लोग भी मेरी वीडियो को देखें और आपके पास भी मेरी वीडियो सबसे पहले पहुँचे। थैंक यू।